हेलो गाइस, दिस योर कार टेक्नीशियन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हमारे पास आई है फोर्ड क्राउन विक्टोरिया 2008 मॉडल। ठीक है, तो गाड़ी में प्रॉब्लम क्या है, कस्टमर का कहना है गाड़ी क्रैंक हो रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। जैसे कि आप देख सकते हो इंजन घूम रहा है बस। ठीक है, तो पहला अपना सिंपल सा काम है, पहले कोई भी गाड़ी हो फ्यूज़ चेक कर लें। ठीक है, हम फ्यूज़ चेक करेंगे, देखेंगे क्या प्रॉब्लम मिलेगा हमें, क्या फॉल्ट है गाड़ी में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये 15 नंबर का फ्यूज़ है, ये हमें ख़राब मिला है। ठीक है, तो ये फ्यूज़ इधर आता है, ये फ्यूज़ जो है इंजेक्टर का है। ठीक है, और ये फ्यूज़ पीसीएम का है। ओके, ये हमें ख़राब मिला है। लगाएंगे ये फ्यूज़, स्टार्ट करेंगे गाड़ी। ठीक है, चेंज द फ्यूज़ नाउ। ठीक है, गाड़ी स्टार्ट करके चेक करेंगे। ठीक है, आप देख सकते हो गाड़ी स्टार्ट हो गई अपनी। ठीक है, गाड़ी स्टार्ट रख के चेक करेंगे। अभी ये ना हो कि कस्टमर गाड़ी लेके जाए और फ्यूज़ फिर से उड़ जाए। ओके, होप यू लाइक माय इंफॉर्मेशन।